जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त और आप खैर आफियत से होंगे। मेरे भी जहाँ भी होंगे अल्लाह ताला की हिफ्ज़ो मार में होंगे। मेरे भी आज अल्हम्दुलिल्लाह दिन हफ्ते का मेरे भी आज फरवरी की 15 तारीख 2025। मेरे भी आज बकरियाँ तो मेरे पास 3 हैं, बकरियाँ 3 हैं और माशाल्लाह 7 बच्चे, राजनपुरी, नुकरी और वर्ल्ड रिकॉर्ड बकरियाँ। माशाल्लाह बच्चे देखें, माशाल्लाह इनकी क्वालिटी देखें। देखें ना, अगर आप भाइयों ने करनी है गोट फार्मिंग, अच्छी नस्ल की बकरियां आप अपने डेरे पे रखना चाहते हो, यानी कि आप अपने डेरे पे शौकिया चीज रखनी है, आपने पहले बच्चे आप देख रहे हैं, बहुत ही प्यारे प्यारे भी, क्यूट से नन्हे मुन्ने प्यारे। इनमें प्यारे भी अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ एक फीमेल है, बाकी अल्हम्दुलिल्लाह 6 के 6 मेल है। प्यारे भी आज जो पैकेज लगेगा मेरा प्यारा भाई खुश नसीबी भाई फायदा उठा सकता है। अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह प्यारे भी आज जो बकरियों का मैं रेट दूंगा इंशाअल्लाह ताला वो भी इंतहाई मुनासिब होगा। और अगर आपने शौकिया ये चीज़ रखनी है तो आप अल्हम्दुलिल्लाह आप आए हमारे डेरे के ऊपर, मलिक इरफान गोट फार्म डेरा गाजी खां। ये बकरियां चाहिए तो प्यारे भी आपको यहाँ मिलेंगी और अच्छी नस्ल की बकरियां सिर्फ और सिर्फ मलिक इरफान गोट फार्म के ऊपर ही मिलती हैं। बाकी पूरे पाकिस्तान में जितने भी फारा फार्म है तो अल्हम्दुलिल्लाह आप घूमें और जो हमारे पास चीज़ होगी इंशाल्लाह वो ओरिजिनल चीज़ होगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह बाकी आपको एक एक करके दिखाते हैं। और दूध भी अच्छा है, बकरियां प्यारे भी बिग हैवी बकरियां हैं। मैंने सिर्फ आज सैंपल दिखाना था 3 बकरियों का, मेरे पास वाकई अल्हम्दुलिल्लाह रेवड़ होते हैं। तो आप एक बार आए इंशाल्लाह, मलिक इरफान गोट फार्म का इंतखाब करें तो आपको इंशाल्लाह रिस्पॉन्ड इज्जत मिलेगी। पहले भी यहाँ 24 घंटे सर्विस मौजूद है। बाकी आपको ये चीज़ चाहिए, नंबर पहले आप लिखे ने, कार्गो मंगवानी है या आप यहाँ खुद आना चाहते हो, टोकन भी आना पहले करवा लेंगे। आपको ये बकरियाँ अपने नाम करवाएं। पहले भी मेरा नंबर है 0313 078 72 यार, अगर आना चाहते हो। दूसरा नंबर है 0333 85 39 786 वाले नंबर पर रब्ता करें। तो अल्हम्दुलिल्लाह इरफान भी आपको कार्गो भी करवा देगा। कार्गो की हर छोटे बड़े पाकिस्तान में जितने भी शहर है ना, कार्गो की सहूलत पर भी मौजूद है। पंजाब में भी मौजूद है, बलूचिस्तान में भी, अगर आप सिंध से हो या आप इंशाल्लाह आज़ाद कश्मीर में हो तो अल्हम्दुलिल्लाह, या पेशावर के अंदर केपी के अंदर हो, कार्गो की सहूलत भी मौजूद है। और अल्हम्दुलिल्लाह आना चाहते हो, मेरा फार्म लोकेशन जो है ना डिफेंस कॉलोनी नाजपुल डाट डेरा गाजी खान मलिक इरफान गोट फार्म। अच्छा फिर भी माशाल्लाह ये नंबर 1 पे बकरी आ रही है अल्हम्दुलिल्लाह, इनके साथ दोनों मेल हैं और राजनपुरी गुलाबी बकरी है और अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन चीज़ है पहले भी। और बकरी जो है ना 1 माह की दोबारा क्रास भी है। बच्चे अभी जो है ना इनके 28 से लेकर 3 माह के अभी बच्चे हैं। तो बकरी आप देख सकते हो आपके सामने, और नस्ल वाली चीज़ें पहले भी ये दूध भी अच्छा देती है और बच्चे भी माशाल्लाह इनके बहुत ही प्यारे हैं। और रेट भी बिल्कुल मुनासिब है, फिर भी इंतहाई मुनासिब है। मांगने में इस बकरी का जो रेट है ना मार्केट से आपको मांगने में 1,20,000 मांगते हैं, लेकिन देने वाली जो बात है ना हम 75,000 रुपए की पहले भी ये बकरी आपको देंगे। ये बच्चों के साथ 75,000 रुपए, दोनों बकरों के साथ ये बकरी आपको अल्लाह के हुक्म से 75,000 रुपए की मिलेगी इंशाल्लाह। ये दोनों प्यारे भी इनके साथ जो है ना बकरे हैं और बकरी का अल्हम्दुलिल्लाह 2 लीटर माशाल्लाह इनका दूध है और अल्हम्दुलिल्लाह दांतों में भी 4 दांत है और रेट इंतहाई मुनासिब है। जो भी भाई लेना चाहता है इंशाल्लाह रब्ता करे, नंबर मैंने बता दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह 24 घंटे सर्विस मौजूद है। अच्छी नस्ल की बकरियां अगर आपको चाहिए, शौक है ना अपने डेरे पे इस तरह की बकरियां रखें, जल्दी रब्ता करें, ये बकरियां अपने नाम करवाएं। बाकी फिर भी ये बकरे आप अगर कुर्बानी 2025 के ऊपर भी सेल करें ना, जिस तरह आपको पता है सीजन होता है, बकरे जो है ना 5 से 4 माह का बकरा कितने का जो है ना 40 से 50, अगर कुर्बानी 2026 तक आप ले जाते हो तो फिर जो ये बकरे हैं ना बछड़े बन जाएंगे माशाल्लाह। ये वो चीज़ नहीं है जो आम है, अल्हम्दुलिल्लाह ये बछड़ा ब्रीड है और अल्हम्दुलिल्लाह चीज़ें क्वालिटी अच्छी नस्ल है। और बाकी नंबर 2 वाली बकरी मैं दिखाता हूँ। बाकी नंबर 3 वाली जो बकरी है ना वो 3 बच्चों के साथ दिखाऊंगा। वीडियो पूरी देखते रहें, लाइक शेयर दबा के करते रहें, इंजॉय घर बैठे जिस तरह आप कर रहे हो। अल्हम्दुलिल्लाह फिर भी आपका इतनी हक बनता है आप हमारी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर लाजमी करें। तो फिर भी ये नंबर 2 पे बकरी आ रही है माशाल्लाह बिग हैवी। माशाल्लाह बकरी के जो बच्चे हैं ना ये अल्हम्दुलिल्लाह प्योर तोता फेस में अल्हम्दुलिल्लाह गुलाबी ओरिजिनल 1 नंबर क्वालिटी के पहले भी अल्हम्दुलिल्लाह ये माशाल्लाह आप देख सकते हो आपके सामने दोनों बकरे हैं पहले भी माशाल्लाह। और बकरी का दूध भी आपको दिखाते हैं और बकरी भी
छोड़ दे, मैं छोड़ दे। तो बाकी पर भी इनका दूध भी माशाल्लाह अच्छा खासा है अल्हम्दुलिल्लाह, 1.5 से 2 लीटर माशाल्लाह बकरी के साथ दूध है। और इनके साथ जो मज़े की बात है, दोनों बकरे पर भी, और बकरी जो है ना बहुत ही प्यारी बकरी, खूबसूरत और नस्ल में माशाल्लाह बेमिसाल चीज़ है। और इनकी जो कीमत है ना पर भी, ये आपको बकरी कमी पेशी के साथ जो है ना 95,000 रुपये की मिलेगी, ठीक है ना। तो बाकी बकरी को मैं चला फिरा के भी आपको दिखा देता हूँ दोबारा। फिर भी ऐसी बकरियां आप अपने डेरे पे रखें। फिर भी इनके साथ जो बकरे हैं ना माशाल्लाह बहुत ही प्यारे, और मैं आपको इंशाल्लाह ताला मार्केट से फिर भी आप चले जाए ना, ये 1.5 लाख तक बकरी आपको देंगे। अगर मंडी में आप चले जाएं, ऐसी बकरी और इस तरह के बच्चे हो ना, आपको कम से कम, यानी कि आप चीज़ लेते हो ना, आपको सस्ती चीज़ें और अच्छी नस्ल की बकरियां सिर्फ आप मलिक इरफान गोर फार्म के ऊपर आपको मिलेंगी। फिर भी हमारे पास होती है नस्ली बकरियां। बाकी नंबर 3 वाली 3 बच्चों वाली बकरी मैं इंशाल्लाह वो भी दिखाता हूँ, और प्राइस भी फिर भी ये मुनासिब है अल्हम्दुलिल्लाह। फिर भी माशाल्लाह ये नंबर आ रही है 3 के ऊपर 3 बच्चों वाली माशाल्लाह खूबसूरत और अच्छी क्वालिटी की माशाल्लाह खूबसूरत बकरी है। और इनके साथ बच्चे भी अल्हम्दुलिल्लाह क्यूट से बहुत ही प्यारे। फिर इनके साथ एक फीमेल है और अल्हम्दुलिल्लाह 2 मेल हैं, और नस्ल में फिर भी माशाल्लाह ये बेमिसाल चीज़ है। अगर आप अपने डेरे पे ये शौकिया चीज़ रखना चाहते हो, और प्राइस भी मुनासिब है, फिर भी ना 1.5 देना इनका 1,40,000 है और ना 2 लाख। एक इनकी जो डिमांड है ना फाइनल और फिक्स प्राइस, फिर भी ये बकरी आपको मिलेगी कितने में, 1,05,000 रुपये की मिलेगी, और डिस्काउंट करके। फिर भी ये माशाल्लाह बकरे भी आपके अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे हैं। बाकी मेरा तो दिल चाह रहा है आप तीनों बकरियां एक साथ कर लो। ये बकरियां माशाल्लाह बहुत ही प्यारी हैं। बच्चे इनके छोड़ दे हम जब इनके, मैं आपको बच्चों को चला फिरा के भी दिखा देता हूँ। और बकरी भी माशाल्लाह बहुत ही भी तोता फेस वाली बकरी, राजनपुरी गुलाबी बकरी, नुकरी बकरियों में माशाल्लाह है। तो बाकी फिर भी माशाल्लाह ये चला फिरा के भी मैं दिखा देता हूँ, और दूध पिला के भी मैं बकरी को दिखाता हूँ। फिर भी 3 बच्चे माशाल्लाह खूबसूरत बकरी है, और अल्हम्दुलिल्लाह बकरी के साथ अल्हम्दुलिल्लाह दूध भी अच्छा है। बकरी दोबारा जो है ना क्रॉस भी हो गया। फिर भी इनके साथ 2 मेल हैं और 1 फीमेल है माशाल्लाह। ये आप देख सकते हो, बच्चे भी अल्हम्दुलिल्लाह दूध पी रहे हैं। फिर भी ये भी छोड़ दें क्यों, फिर भी ये बच्चों ने भी दूध पी लिया है। ये जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह मेरा दिल चल रहा था आपको दिखा दूँ। ये तीनों के तीनों बच्चे आप देख सकते हो, खुद ब खुद बकरी दूध पिला रही है, किसी ने ना कोई पकड़ा हुआ है ना कोई रोका हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी बकरियाँ आपको चाहिए और मुनासिब प्राइस में फिर भी मिल रही हैं। और आपको ये बकरी सिर्फ और सिर्फ 1,05,000 रुपये भी कौन देता है, ये 1.5 लाख रुपए की बकरी है। आपने ये बकरियां चाहिए, जल्दी रब्ता करें तो आपको इंशाल्लाह उतना ये चीज़ें मिलेंगी। बाकी मैं दोबारा भी बकरी का ये बच्चे और अल्हम्दुलिल्लाह बकरी को चला फिरा के भी मैं दिखा देता हूँ। अभी पहले सुबह की बकरी है, अभी अल्हम्दुलिल्लाह 4 दांत नई बकरी है, कोई माशाल्लाह इनको अल्हम्दुलिल्लाह बूढ़ी नहीं है, बड़ी उम्र की नहीं है। नई बकरियां, अच्छी नस्ल की बकरियां और मुनासिब प्राइस में आपको मिल रही हैं। फिर भी तो आप रब्ता करें, ये चीज़ें आपको मिलेंगी।